Hello students, how are you? Now we are on our chapter number 2. In last video we have learned our chapter number 1, in which I told you the difference between micro and macroeconomics, what you have learned in plus 1 class and now what you are learning in plus 2 class. In that chapter we have done only the definition of macroeconomics, and now in chapter 2 here are the basic concepts of macroeconomics, because every subject is having their own wordings, their own terminologies. ठीक है, क्योंकि जब तक हम उन basic concepts को समझते नहीं, हमें वो book समझ में आनी मुश्किल है. इसलिए उन basic concepts को समझना बहुत ज़रूरी है. अगर first basic concept is goods. Goods कोई भी चीज़ हो सकती है, but here we are taking the goods in two forms, that are final goods and intermediate goods. Final goods are those goods which are consumed or used by household sector. मतलब कि हम लोग जो रोटी खाते हैं, कपड़े पहनते हैं, those goods are known as the final goods, which are finally used by household sector and which goods are out of the production boundary line. What is this production boundary line? The goods which are in this production boundary line are known as the intermediate goods. अभी बताती हूँ आपको. And the goods which are out of this production boundary line are known as the final goods, ready to consume. And intermediate goods are those goods which again and again go for the further production process, which are reused for the next production process in which value is still to be added. Now in this production boundary line, cotton is intermediate good, because from this cotton the producer will make thread. अब मैं आपको बताती हूँ value addition की बात. Value addition क्या होती है बेटा? Value addition is equal to final goods minus intermediate goods. The price of final goods minus the price of intermediate goods. Suppose करो बेटा, मैंने farmer से 500 rupees की cotton purchase किया है, और इस cotton से मैंने क्या किया, thread बनाया, that is of 1500 rupees. अब देखो, इट मीन्स दिस 500 रुपीज इज माई इंटरमीडिएट कॉस्ट. इट इज़ अ कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल, क्योंकि मुझे 1500 रुपीज की चीज़ प्रोड्यूस करने के लिए 500 रुपीज का रॉ मटेरियल परचेज करना पड़ा है. तो अगर मैं कहूँ कि मैंने कितनी वैल्यू एडिशन की है, तो आई हैव वैल्यू एडेड 1500 माइनस 500, दैट इज इक्वल टू 1000 रुपीज. इट मीन्स 1000 रुपीज इज माई इनकम, इज माई वैल्यू एडिशन. अगेन फाइनल गुड्स आर दोज गुड्स विच आर फाइनली कंज्यूम्ड बाई हाउस होल्ड सेक्टर, एंड इंटरमीडिएट गुड्स आर दोज गुड्स विच स्टिल हैज टू गो इन फर्दर प्रोडक्शन प्रोसेस एंड वैल्यू इज स्टिल टू बी एडेड इन दीज गुड्स. नाउ फाइनल गुड्स मे बी कंज्यूमर गुड्स एंड मे बी प्रोड्यूसर गुड्स. Consumer goods which are used by household sector, it is of four types. One is single use goods, जिसे हम बस सिर्फ एक ही बार यूज़ करते हैं. एक ही बार यूज़ करने से वो चीज़ ख़त्म हो जाती है. For example, electricity consumed in fans, LPG consumed for cooking food. Second is semi-durable goods, which is not having any time limit. For example, क्रॉकरी अभी है, हाथ से छूट गई, ख़त्म. सो इंटरमीडिएट गुड्स, सेमी ड्यूरेबल गुड्स आर नॉट हैविंग देयर टाइम लिमिट. ठीक है, एंड द थर्ड आर ड्यूरेबल गुड्स विच आर टू बी यूज्ड अगेन एंड अगेन. अभी इलेक्ट्रिसिटी फैन में यूज़ होगी तो वो तो ख़त्म, बट फैन रोज़ हम यूज़ करते हैं, विच इज़ ड्यूरेबल. द थिंग्स विच आर
used again and again are known as the durable goods. And the fourth thing is services. Services which are professional services like teacher services, doctor services, lawyer services, which we are using in our daily routine lives. Okay? So these are known as the consumer goods. And if we are talking about the producer goods are those goods which are used for the production process by the producers. It may be capital good, it may be raw material. Capital goods, durable goods, which are costlier, which are used again and again for the production of other goods like machineries, equipments, building, these are our capital goods. ये costly तो हैं ही हैं और इसको हम बार बार use भी करते हैं और are used for the long time. Raw material, semi-finished goods, these are the single time use goods. ठीक है, so पर है तो producer goods क्योंकि production में ये काम होता है. Raw material के बिना कोई भी चीज़ produce हो ही नहीं सकती. ठीक है, तभी बेटा ये लिखा गया है all the capital goods are producer goods but all the producer goods are not capital goods. Why it is said? Because capital goods includes only durable goods are used for the production process. But producer goods में तो बेटा durable and semi-durable, non-durable तीनों तरह की चीज़ें आ जाती हैं, तो उन सबको capital goods तो नहीं बोल सकते. Because capital goods see ये एक limitation है कि these are only durable goods as well as used for the long term. So इसलिए all the capital goods are not are producer goods but all the producer goods are not capital goods. फिर से मैं बोलूँगी final, which good is final good, which good is intermediate goods. ये कोई इसकी बेटा कोई specific limit नहीं है कि यही final good है यही intermediate good है. Because it depends upon the end use of that commodity, means to say उसे use कौन कर रहा है. If the good is used by the household sector is final consumption goods. If the same good is used by a production sector will become intermediate good. छोटी सी example लेते हैं बेटा. Milk used by the household sector for making tea, for drinking milk, that is the final good. But the same milk, if that used by production sector, suppose कर लो किसी हलवाई ने बेटा purchase कर लिया, उसने उससे पनीर बनाना है, उसने उसको उससे दही बना के बेचनी है, ठीक है, या उससे उसने बर्फी बनाई है, that will become intermediate good for that person. So it depends upon the end use whether the same good is intermediate good or consumption good, final good. Same here again, final goods which are used by household sector or production sector, not necessarily कि दीज गुड्स आर प्रोडक्शन गुड्स और कंजम्पशन गुड्स, बिकॉज इट ऑल्सो डिपेंड्स अपॉन द एंड यूज. इफ द सेम गुड इज यूज बाई द हाउस होल्ड सेक्टर, सपोज करो बेटे फाइनल गुड्स में भी कैपिटल गुड्स की बात कर लो. कैपिटल गुड्स में मतलब कि आप लोगों के घर में वॉशिंग मशीन है, आप लोगों के घर में फ्रिज है, दीज आर द फाइनल गुड्स. और फ्रिज दैट इज द ड्यूरेबल गुड, सो दैट इज कैपिटल गुड. बट एज दैट इज यूज बाई हाउस होल्ड सेक्टर, सो इट इज कंज्यूमर गुड. But if the same fridge is kept in the medicos or that is kept in the hospital or that is kept in the hotel, that is capital good. चीज एक ही है but depends upon the end use. So that is why goods हैं but इनकी final definition it's depends upon its end use, कि हम उस चीज़ को use कहाँ पर कर रहे हैं, whether that is for the homely consumptions or that is for the production sector consumptions. So this is the one topic which is related to goods. Yes friends, our next topic is expenditure. In any economy we are doing expenditure on consumption as well as investment both, because aggregate demand is equal to consumption plus investment. Yahan pe bade main aapko ek baat batana chahti hu ke we are having two types of the economies. One is closed economy and other is open economy. What is closed economy?
closed economy is that economy which is not related to any other country for the purpose of export and import. That means to say that economy is fully self-dependent economy. They doesn't need that economy doesn't need any type of the foreign help. But if we are talking about open economy is that economy which is dependent on other countries for the purpose of export and import. बेटा आजकल के ज़माने में तो कोई भी कंट्री ऐसा नहीं है जो सेल्फ डिपेंडेंट हो सकता है, क्योंकि जितनी वास्ट नीड्स हो चुकी हैं, जितना लोगों के फैशन टेस्ट कस्टम्स चेंज होते जा रहे हैं, अकॉर्डिंग टू दैट वी हैव टू इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट द थिंग्स टू अदर कंट्रीज एंड फ्रॉम अदर कंट्रीज. सो दैट्स वाई अवर इकॉनमी इज डिवाइडेड इन फोर पार्ट्स, जो मैंने पिछले टॉपिक में आपको बताया था. कंजम्पशन, दैट इज हाउस होल्ड सेक्टर. इन्वेस्टमेंट, दैट इज प्रोडक्शन सेक्टर. प्लस जी गवर्नमेंट सेक्टर. पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि क्लासिकल इकोनॉमिस्ट जो थे वो कहते थे कि देर इज़ नो नीड ऑफ गवर्नमेंट इंटरवेंशन इन एनी इकोनॉमी, बट गवर्नमेंट की इंटरवेंशन के बिना कोई भी काम प्रॉपर तरीके से नहीं चल सकता, चाहे वो डिफेंस सर्विसेज के लिए हो या किसी तरीके से भी. गवर्नमेंट की इंटरवेंशन किसी भी इकॉनमी में अब जरूरी मानी जा रही है. सो जी इज़ द गवर्नमेंट सेक्टर. प्लस एक्सपोर्ट माइनस इम्पोर्ट, इट इज़ रिलेटेड टू रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड विच इज़ नेट एक्सपोर्ट. नेट एक्सपोर्ट मीन्स से जो हम दूसरे कंट्रीज के साथ एक्सपोर्ट इम्पोर्ट करते हैं उसको हम इस सेक्टर में, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड सेक्टर में लेते हैं. बट इन दिस चैप्टर वी आर जस्ट टॉकिंग अबाउट दिस ओनली, दैट इज कंजम्पशन सेक्टर मीन्स से हाउस होल्ड सेक्टर, प्लस इन्वेस्टमेंट दैट इज प्रोडक्शन सेक्टर. क्योंकि एक्सपेंडिचर हम दो चीज़ों के ऊपर करते हैं, कंजम्पशन के ऊपर, इन्वेस्टमेंट के ऊपर. ये चार सेक्टर्स हैं, पर इन चारों सेक्टर्स को हम दो सेक्टर्स में ही एलैबोरेट करके चलते हैं. वो आपको नेक्स्ट चैप्टर में पता जाके पता चलेगा कि कैसे इनको दो सेक्टर्स में ही कंपाइल किया जाता है. कंजम्पशन वी हैव ऑलरेडी लर्न, दैट इज ऑन द सिंगल यूज गुड्स, सेमी ड्यूरेबल गुड्स, ड्यूरेबल गुड्स एंड सर्विसेज. कंजम्पशन एक्सपेंडिचर is made on these type of the four things. On the other hand, if we are talking about investment, our income is divided in two parts, that is consumption plus saving. अगर हम income में से consumption minus कर दें तो हमारे पास rest of the portion will be saving. Saving that is of two types, active and passive. एक्टिव सेविंग्स आर दोज विच वी हैव कैप्ट इन द बैंक्स, क्योंकि वो वहाँ से फर्दर प्रोडक्शन प्रोसेस के लिए यूज़ हो जाएगा. एंड पैसिव सेविंग जो आप अपने घर पे रखते हो, विच आर नॉट गोइंग टू बैंक्स. ठीक है, बट इन एनी इकोनॉमी द इम्पॉर्टेंस इज ऑफ एक्टिव सेविंग्स बिकॉज दैट विल बी यूज फॉर द फर्दर प्रोडक्शन प्रोसेस इन द ऑन द बेसिस ऑफ इन्वेस्टमेंट. क्योंकि ये पैसा जो है वो बैंक में जाएगा, बैंक उसको आगे प्रोड्यूसर्स को एज अ लोन प्रोवाइड कर देगा, तो लोन जो है वो प्रोडक्शन के लिए यूटिलाइज हो जाएगा. ठीक है, बट लोन कैन बी टेकन बाय हाउस होल्ड सेक्टर आल्सो, दैट इज नोन एज अ कंजम्पशन लोन. किसी ने कार खरीदनी है, किसी ने अपना मकान बनाना है, फॉर दैट पर्पज दैट इज नोन एज द कंजम्पशन लोन. बट हियर वी आर टॉकिंग अबाउट जस्ट ओनली इन्वेस्टमेंट लोन्स विच विल बी यूज फॉर द फर्दर प्रोडक्शन प्रोसेस. सो इन्वेस्टमेंट दिस सेविंग will be used for the investment. So investment is that part of the income which is neither consumed nor saved but used for the further production process which will increase in the GDP of the government economy as well as which also helps in increasement of the level of the employment in an economy. क्योंकि यही पैसा जब production sector production के लिए use करेगा तो उससे क्या होगा, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, इन चारों फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की जरूरत पड़ेगी. तो ये चारों फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जो है आगे फर्दर प्रोडक्शन प्रोसेस में हेल्प करेंगे. जब लोगों की इनकम इंक्रीज होएगी, अनएम्प्लॉयड सोर्सेज विल बी यूज फॉर द प्रोडक्शन पर्पज, तो नेचुरली उनसे क्या होगा, उनकी लेवल ऑफ एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होएगा. लेवल ऑफ एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होने से लेवल ऑफ इनकम इंक्रीज हो जाएगा. लेवल ऑफ इनकम इंक्रीज होने से एग्रीगेट डिमांड ऑफ द इकॉनमी विल इंक्रीज.
तो ये एक पूरा साइकिल है, ये एक पूरा सर्कल है विच विल हेल्प इन डेवलपमेंट ऑफ एन इकोनॉमी. नाउ अगेन आई एम कमिंग ऑन द टॉपिक इन्वेस्टमेंट. इन्वेस्टमेंट द मनी विच इज यूज फॉर फर्दर प्रोडक्शन प्रोसेस दैट विल बी दैट कैन बी इन्वेस्टमेंट ऑन फिक्स एसेट्स और कैन बी इन्वेस्टमेंट ऑन द इन्वेंट्रीज. फिक्स एसेट्स मीन्स से आप लोगों की बिल्डिंग्स, जब भी आप प्रोडक्शन करते हो फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल मेक द बिल्डिंग, देन देर विल बी नीड ऑफ मशीनरीज इक्विपमेंट्स विच आर यूज एज अ फिक्स्ड एसेट्स, क्योंकि ये कैपिटल एसेट्स है विच विल बी यूज फॉर द लॉन्ग टाइम इन द प्रोडक्शन प्रोसेस. ठीक है, दैट इज नोन एज अ फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट. ऑन द अदर हैंड इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट इज दैट अमाउंट विच विल यूज फॉर द इन्वेंट्रीज लाइक रॉ मटेरियल, सेमी फिनिश्ड गुड्स एंड फिनिश्ड गुड्स. ये तीनों का स्टॉक जो है इन्वेंट्रीज में आ जाता है. और प्रोडक्शन प्रोसेस में इन दोनों फिक्स्ड एज वेल एज इन्वेंट्री दोनों तरह के जो एसेट्स हैं दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट एसेट्स, बिकॉज फिक्स एसेट्स के बिना कोई भी प्रोडक्शन का काम नहीं चल सकता. मशीनरीज और इक्विपमेंट्स के बिना प्रोडक्शन इज इम्पॉसिबल. एंड सेकेंड, इन्वेंट्रीज जो है रॉ मटेरियल स्टॉक शुड ऑल्सो बी देयर, बिकॉज एक प्रोड्यूसर जो है वो अपने पास हमेशा इन्वेंट्रीज का स्टॉक रखता है, क्योंकि इससे क्या होता है कि सपोज कर लो किसी टाइम फ्यूचर में मार्केट में किसी क्राइसिस की वजह से रॉ मटेरियल वगैरह नहीं मिल पा रहा, तो एट दैट टाइम दिस इन्वेंट्री स्टॉक विल हेल्प हिम टू कंटिन्यू हिज प्रोडक्शन प्रोसेस. अदरवाइज देयर विल बी अ सीज इन द प्रोडक्शन प्रोसेस, और प्रोडक्शन प्रोसेस में एक बार अगर रुकावट आ जाए तो दैट इज़ वेरी हार्मफुल फॉर द प्रोडक्शन सेक्टर. अगेन आई एम ऑन द टॉपिक चेंज इन स्टॉक. स्टॉक इज द स्टॉक ऑफ फिक्स एसेट्स एज वेल एज इन्वेंट्री एसेट्स. द चेंज इन स्टॉक इज इक्वल टू, हेयर आई एम टेकिंग टू मोर कंसेप्ट्स, दैट इज क्लोजिंग स्टॉक एंड ओपनिंग स्टॉक. वट इज क्लोजिंग स्टॉक एंड वट इज ओपनिंग स्टॉक? क्लोजिंग स्टॉक इज द स्टॉक विच इज एट द एंड ऑफ एन अकाउंटिंग ईयर. अकाउंटिंग ईयर is from the 1st April to 31st March. जब बेटा कोई production process चलता है तो उसके accounts को maintain करने के लिए हम एक time limit ले लेते हैं, और वो time limit जो है वो 31st March तक का होता है, 1 April से 31st March तक. अब जब मैंने 31st March को accounts को close किया है तो मे बी एट दैट टाइम मेरे बिल्डिंग में बहुत सारे फिक्स एसेट्स पड़े हैं जो आगे लॉन्ग पीरियड यूज होते हैं, तो नेचुरली दैट आर माई क्लोजिंग स्टॉक. इस टाइम पे मेरा साल क्लोज हुआ था, एट दीज एसेट्स आर माई क्लोजिंग स्टॉक एसेट्स. बट जब नेक्स्ट ईयर का 31st मार्च को मैं स्टॉक क्लोज करूँगी तो एट दैट टाइम जो ये मेरा क्लोजिंग स्टॉक था विल बी ओपनिंग स्टॉक फॉर द नेक्स्ट ईयर. सपोज फिक्स्ड एसेट्स की बात करें तो मेरे पास लास्ट ईयर के 4 मशीनरीज थी मेरे पास, और इन दिस न्यू ईयर आई हैव परचेज 2 मोर मशीनरीज. दिस न्यू मशीन दीज न्यू स्टॉक ऑफ न्यू मशीनरीज विल बी चेंज इन स्टॉक ऑन इन फिक्स एसेट्स. सो क्लोजिंग के टाइम पे मेरे पास कितनी है? 6 मशीनरीज. ओपनिंग के टाइम पे थी मेरे पास 4 मशीनरीज, तो 2 मशीनरीज विल बी माई चेंज इन स्टॉक ऑफ द फिक्स एसेट्स. सेम इफ वी आर टॉकिंग अबाउट चेंज इन स्टॉक ऑफ इन्वेंट्रीज, तो इसमें भी ऐसे ही आएगा क्लोजिंग स्टॉक माइनस ओपनिंग स्टॉक. सपोज मेरी कोई फैक्ट्री है, मैं उस फैक्ट्री में 31st मार्च को जब काम क्लोज करूँगी, अकाउंट अपना क्लोज करूँगी, मेरे पास बहुत सा रॉ मटेरियल भी होएगा, सेमी फिनिश्ड गुड्स भी होंगी, और फिनिश्ड गुड्स जो मेरा बना पड़ा माल है जिसको मैंने नेक्स्ट डे या नेक्स्ट टाइम में डिस्पैच करना है, सेल के लिए भेजना है, तो नेचुरली these are my inventory stocks at the end of the year. Next year जब मैं अपना सारे साल का काम करने के बाद एंड पे जाके अकाउंट मेंटेन करने की कोशिश करूँगी तो एट दैट टाइम सबसे पहले मैं पिछले साल के स्टॉक को उसमें से माइनस करूँगी. दैट इज़ माई चेंज इन इन्वेंट्री स्टॉक. क्लोजिंग स्टॉक जो इस टाइम का मेरा स्टॉक पड़ा है, माइनस ओपनिंग स्टॉक जो लास्ट ईयर 31st मार्च को मेरा स्टॉक पड़ा था, दोनों के डिफरेंस को मैं यहाँ पे लूँगी. दैट इज़ माई चेंज इन स्टॉक. सो दिस इज़ अवर टॉपिक
विच इज़ अ लेटर टू अवर एक्सपेंडिचर्स। और यहाँ पे बेटे मैं आप लोगों को ये बात बता देना चाहती हूँ कि जब भी आपका पेपर आएगा तो उस पेपर में आपको बहुत से डिफरेंसेस आएंगे, जैसे डिफरेंस बिटवीन फाइनल गुड्स एंड इंटरमीडिएट गुड्स। फाइनल गुड्स आर दोज गुड्स विच आर फाइनली कंज्यूम्ड बाई हाउस होल्ड सेक्टर एंड इंटरमीडिएट गुड्स विच आर अगेन गोइंग इन द फर्दर प्रोडक्शन प्रोसेस। द वैल्यू ऑफ फाइनल गुड्स विल बी इंक्लूडेड, डेफिनेटली इंक्लूडेड इन द नेचुरल इनकम, क्योंकि जब हम नेचुरल इनकम काउंट करते हैं ना बेटे, उस टाइम पे हमारे पास कुछ बातें आती है कि किस चीज़ को हमने नेचुरल इनकम में काउंट करना है, किस चीज़ को नेचुरल इनकम में काउंट नहीं करना। अगर हम फाइनल गुड्स की बात करें तो फाइनल गुड्स आर पार्ट ऑफ नेचुरल इनकम, बट इंटरमीडिएट गुड्स, क्योंकि उसको अभी अगेन फर्दर प्रोडक्शन प्रोसेस में जाना है, अगर हम उसको भी बीच में इंक्लूड कर देंगे देन देयर विल बी द प्रॉब्लम ऑफ डबल काउंटिंग। डबल काउंटिंग मीन्स उसे एक ही चीज़ की वैल्यू हम दो बार ऐड कर रहे हैं, पहले हम इंटरमीडिएट के फॉर्म में और अब हम उसको फाइनल गुड्स की फॉर्म में इंक्लूड कर रहे हैं। दैट विल बी द प्रॉब्लम ऑफ द डबल काउंटिंग। इससे नेशनल इनकम आपकी इंक्रीज हो जाएगी जबकि नेशनल इनकम उतनी होएगी नहीं। तो इस तरीके से फाइनल गुड्स जो होती हैं हमारी, जो मैंने पीछे टॉपिक करवाया, उसको हम नेचुरल इनकम में इंक्लूड करेंगे बट इंटरमीडिएट गुड्स को नेचुरल इनकम में इंक्लूड नहीं। और ऐसे ही बेटा हमारे पास डिफरेंस बिटवीन कंज्यूमर गुड एंड कैपिटल गुड्स में, जिसको हम फर्दर नेक्स्ट वीडियो में शेयर करेंगे। अभी के लिए इतना ही काफ़ी है। हैव अ नाइस टाइम। गॉड ब्लेस अस ऑल।